दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहला हम चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद सी वीडियो भी हमको मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह खड़े हुए 5 बकरे मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह फॉर सेल। जिस पे भी लेने रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएगी। बहुत अच्छी हाइट है, सबकी लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके और खूबसूरत चीज़ें खड़ी हुई हैं, एक से बढ़कर एक चीज़, अच्छी क्वालिटी माशाल्लाह टॉप क्लास क्वालिटी में। पहले नंबर पर ये चीज़ देखें, क्वालिटी माशाल्लाह, लंबाई हाइट वेल, अभी दांतों में 4 दांत है माशाल्लाह, फोर सेल है बिल्कुल। ये देखें खूबसूरत चीज़ खड़ी हुई है, पहले नंबर में माशाल्लाह आ रहे हैं। भाई अंदरों कर भाई मनु एक अंदरों कर चिकन है अंदरों एक पहले चिकन पहले नंबर देगा अंदरों। ये माशाल्लाह जा रहा है पहले नंबर पे, अच्छी हाइट है, दूसरा दिखावा राशि से लगा और ये दूसरे नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह। इसकी लंबाई देखें, हाइट वेल माशाल्लाह देखें, बहुत ही प्यारी चीज़ खड़ी हुई है माशाल्लाह। ये देखें ये दूसरे नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह। चेक आए अंदर लूजे को, ये दूसरे नंबर पे खूबसूरत चीज़ है बिल्कुल। और ये तीसरे नंबर पे ये क्वालिटी इसकी चेक करें, मुंह झालर वेल झाले जल्दी है देखूँ देखा ये माशाल्लाह देखें तीसरे नंबर पे खूबसूरत चीज़ है, क्वालिटी देखें, मुंह झालर माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। तो रखते हैं मैं अंदर तीसरे नंबर पे जा रहे हैं माशाल्लाह। और ये चौथे नंबर पे इसकी हाइट देखें, लंबाई लेंथ माशाल्लाह बिल्कुल ओके, खूबसूरती देखें माशाल्लाह बिल्कुल, बहुत ही प्यारी चीज़ खड़ी हुई है। ये देखें फोर सेल है बिल्कुल माशाल्लाह। तोड़ दे वजने चिकन तीसरे नंबर पे आ रही है चीज़ देखें, क्वालिटी माशाल्लाह ढाक अंदर। और ये चौथे नंबर पे माशाल्लाह आ रही है, ये चीज़ देखें क्वालिटी। हाँ 5वें नंबर पे ये वापसी कर 5 मिनट, चौथा ये जा रहा है और 5वां माशाल्लाह ये इसकी क्वालिटी देखें, लंबाई हाइट वेल माशाल्लाह, ये 5वें नंबर पे। और ये सारे माशाल्लाह खड़े हैं, सारे फोर सेल हैं बिल्कुल। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह, जिस पे भी लेने रब्ता करेंगे इंशाल्लाह मिल जाएंगे। खूबसूरत चीज़ें, अच्छी हाइट है सबकी, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके माशाल्लाह। और सारे खूबसूरत खड़े हैं बिल्कुल, फोर सेल हैं बिल्कुल सारे माशाल्लाह। बहुत ही प्यारी चीज़ें खड़ी हैं सारी बिल्कुल माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें खड़ी हैं बिल्कुल सारे माशाल्लाह फोर सेल है।